अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? उम्मीद करना चाहते हो। ये मेरा बड़ा उस्ताद है, ये भी उस्ताद है, ये हमारा फोरमैन है और ये सबसे बड़ा उस्ताद है। यार आज काम बंद पड़ा है, ये देखिए मशीनें बंद हैं। वो ये है कि लाइट नहीं है, लाइट ही नहीं है, 5 दिन से लाइट नहीं है भाई। कहाँ गए हम लोग? लाइट नहीं है भाई। तो बारिश हुई है, हफ्ता पूरा बारिश हुई है, इस वजह से लाइट नहीं है, बारिश मशीनें बंद पड़ी हैं। तो इंशाल्लाह अल्लाह करे लाइट आ जाए। काम बहुत पड़ा है, ये सारा काम पड़ा है, काम देने वाला है। ठीक है भाई, बदल दी पाइप बदल दी।